ईद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजरी है। आप बताएं। मैं इस वक्त अपने डीएचए वाले घर में हूँ। जी जी, डीएचए फेस 1 में घर है ना हमारा। ठंडी छाल कुल्फी, दिल बहार कुल्फी, खोए मलाई वाली, इलायची, पिस्ता, बादाम, रब्बिया। और नहीं, वो सर्विस प्रॉब्लम है, कभी कभी ऐसा होता है यहाँ पे, अक्सर ऐसा हो जाता है। वो ईद है ना तो नेटवर्क काफ़ी बिजी है और लोग कॉल्स कर रहे हैं अपने लोगों को। देसी मोटा तो मुस्का अदरक गाजरा मेथी गोभी मटर आलू प्याज। देसी मोटा तो मुस्का अदरक गाजरा मेथी गोभी मटर आलू प्याज। देसी मोटा तो